पता नहीं ये चीन वाले लोग खाते क्या क्या है। गाइस ये तो मुझे नूडल्स नहीं लग रहा भाई, कोई भी एंगल से मुझे ये चाउमीन नहीं लगता। चाउमीन तो नहीं है ये। और ये हरे हरे क्या है यार, मोमोज भी नहीं लग रहा, ये तो मुझे लहसुन जैसे लग रही है। गाइस ये लहसुन है क्या? नहीं लहसुन नहीं, मोमोज है। और भाई जिस स्पीड से ये खा रहे मुझे तो लग रहा है 1 महीना का राशन खा जाएगी ये। और ये क्या छोटे छोटे बेर है क्या? गाइस ये लोग कुछ भी खाते पता है।